सलामुअलैकुम। उम्मीद करना तुम सारे संगी दोस्त भैन भ्रा ठीक ठाक हो। अल्लाह पाक की कोई खाने चो अज जी साड़ी वीडियो है तुम तक पर काले काले बादल आए हुए तुम वीडियो दसने लगे चलने माशाल्लाह काफ़ी खूबसूरत वैदर है वह भी दसने अगर बारिश होनी तो इस वीडियो कवर करने माशाल्लाह जी। बारिश तो बाद काफ़ी सोहना वैदर हो गया। अज इतने बहुत गर्मी सी लेकिन है कि माशाल्लाह अल्लाह ने फजल करम ना बारिश हुई, काफ़ी तूफ़ानी बारिश हुई। उस बाद जी मौजूदा सूरतहाल है तो कह सकते हैं पानी पानी गया हर पैसा अल्लाह ने बड़ा फजल करम होया। है तो को निक्के निक्के कश्तियाँ बनाई तो पानी चलाने सन। है तो साढ़े घोड़े जी वाह जी वाह। हट हूँ माशाल्लाह जी बड़ी स्लो स्लो जी बारिश लगी भी।